सामने खड़ी है मेरी KTM ड्यूक 390 एंड अभी इससे कोई हल्की हल्की आवाज़ आ रही है, ध्यान से आप लोग सुनना एंड मुझे कमेंट सेक्शन में बताना क्या है। ध्यान से सुनोगे तो पता लगेगा। जो कंट आवाज़ है ना, तो ये अरे कहाँ से आ रही है, ये देखो फिर से कंट आवाज़ है। भाई ऐसा क्यों हो रहा है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, जबकि मैं अपने घर से अभी ज़्यादा दूर भी नहीं आया हूँ, ऑलमोस्ट 1 किलोमीटर एंड पूरा कोल्ड स्टार्ट किया था। इंजन ऑयल भी है सही, कट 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 की आवाज़ आ रही है, कुछ खराब वराब ना हो जाए। बाकी वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब कर देना एंड कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना किस किस की आवाज़ आ रही है। बाकी वीडियो अच्छी लगी सब्सक्राइब गाइस।